संजीत जी, कैसे हैं मेरे सोना? आई लव यू जी। हम आपसे बहुत प्यार करते हैं जी। आपको ना बहुत मिस कर रहे थे हम, मेरे जहान। क्या कर रहे हैं जी? मेरी याद नहीं आई आपको? कब से कॉल कर रहे हैं आपको, फिर आप कॉल का रिप्लाई नहीं दे रहे हो और ना ही कॉल कर रहे हो मेरे पास। क्या हो गया जी? बहुत गुस्सा हो क्या? सॉरी जी, अगर कोई भी गलती हुई हो मुझसे तो प्लीज़ एक बार बात कर लो आप हमसे। बहुत मिस कर रहे हैं संजीत जी आपको।